नमस्कार दोस्तों, कुछ वाहियात इन्फ्लुएंसर पापा ने खुद छूट दे रहा है। उसकी बहन को लेके आया हूँ ना मैं दुकान में। कमाल का जब इंडिया से बाहर घूमने जाते हैं तो अपनी वहाँ ऐसी वाहियात हरकतें करते हैं, हाथ में पकड़े। उससे उन्हीं की नहीं पूरे इंडिया की बेइज्जती होती है। फर्क यहाँ पर इन चूतियों पे नहीं, फर्क पड़ता है कंट्री पे। फिर बाहर वालों के माइंड में इंडिया वालों को लेके एक ही ख्याल आता है कि इंडिया वाले तो चूतिए हैं, यहाँ आके ऐसी बकचोदी करते हैं। राजा गुजर, भड़वा सुअर।